एम्प्लाबी स्किल्स एम सी क्यूज फॉर वन ईयर एंड वन ईयर टू ईयर जूनियर कोर्सेस फर्स्ट अ रिजूम शुड वी डैश एक बायोडाटा होना चाहिए कैसा होना चाहिए तो शॉर्ट एंड प्रेसाइज फैंसी एंड कलरफुल हैविंग लॉन्ग एंड डिटेल्ड इंफॉर्मेशन हैविंग एकोनमिक्स एंड एब्रीविएशंस आंसर इज शॉर्ट एंड प्रेसाइज रिजूम शुड वी ओके देन सेकेंड दूसरा a written description of duties and responsibilities to be carried out in a job is called नौकरी में किए जाने वाले कर्तव्यों और जिम्मेदारियों का लिखित विवरण कहलाता है सी वी जॉब डिस्क्रिप्शन रिज्यूम जॉब अप्लीकेशन आंसर इज जॉब डिस्क्रिप्शन आफ्टर रिसीविंग इंटरव्यू कॉल व्हाट इज द नेक्स्ट स्टेप साक्षात्कार कॉल प्राप्त करने के बाद अगला कदम क्या होना चाहिए शन लेटर प्रिपेयर द रिजूम अपेयर एट इंटरव्यू सेंड रिज्यूम अपेयर एट इंटरव्यू इज करेक्ट आंसर आंसर इज सी अपेयर टू एट इंटरव्यू फोर्थ चूज सुटेबल डब्ल्यू एच वर्ड फॉर द गिवन सेंटेंस लिए गए वाक्य के लिए उपयुक्त डब्ल्यू एच शब्द का चयन करें डैश एनिमल डू यू लाइक विच वाय वेर And when? Answer is which which animal do you like? Answer is A. Choose the correct punctuation mark after the word Rohan in the given sentence. दिए गए वाक्य में Rohan शब्द के बाद सही विराम चिन्ह का चयन कीजे. Rohan, David and Ram are playing hide and seek. ए कॉमा पेरियड स्लैश एंड हाइपर आंसर इज कॉमा एज करेक्ट आंसर नेक्स्ट चूज द करेक्ट रिस्पॉन्स फ्रॉर द गिवन क्वेश्चन दिए गए प्रश्न के लिए सही उत्तर चुने हाउ हव यू बीन वेरी वेल एंड यू थैंक यू एंड यू सेम टू यू ऑन वेशन एंड यू आंसर इज ए वेरी वेल एंड यू वेरी वेल एंड यू आंसर इज ए करेक्ट चूज द करेक्ट रिस्पॉन्स ऑफ द गिवन क्वेश्चन दिए गए प्रश्न का सही उत्तर चुनिए वेन डिड द एक्सीडेंट हैपन इन द होटल ड्यूरिंग ट्रेवलिंग एट टेन थर्टी लास्ट नाइट ऑन द टेबल आंसर इज सी एट टेन थर्टी लास्ट नाइट आंसर इज सी ओके फॉर दिस एम सीक्यू दिस क्वेश्चन नेक्स्ट चूज द करेक्ट टेंस ऑफ द वर्क क्रिया का सही काल चुने आई डैश म्यूजिक वेन आई वॉज चाइल्ड लर्न आई एम लर्निंग विल लर्न लर्ड आंसर इज लर्ंड आई लर्न म्यूजिक वेन आई वॉज चाइल्ड नेक्स्ट क्वेश्चन कैरिकुलम वेट सी वी इज ऑल्सो नोन एज सी वी को के रूप में भी जाना जाता है रिजूम जॉब डिस्क्रिप्शन कवर लेटर अप्लीकेशन लेटर आंसर इज रिजूम सी को रिज्यूम से भी जाना जाता है इसलिए आंसर इज ए इज करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन नेक्स्ट फिल इन द ब्लैंक विथ कंपेरिटिव एडजेक्टिव तुलनात्मक विशेषण से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए योर पेंसिल इज डैश देन माइन शार्प शार्पर ब्लंट ठीक। आंसर इज शार्प यूअर पेंसिल इज शार्प देन माइन। फिल इन द ब्लैंक विद करेक्ट फ्यूचर टेंस ऑफ वर्ब। क्रिया के सही भविष्य काल के साथ रिक्त स्थान भरे वी डैश टू द जू आफ्टर ब्रेकफास्ट वेंट आर गोइंग हैड गोन विल गो फ्यूचर टेंस विल गो इज करेक्ट आंसर डी हियर विल गो वी विल गो टू दू आफ्टर ब्रेकफास्ट एलेवेंथ फील इन द ब्लैंक विथ करेक्ट वर्ड सही शब्द से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए दे डैश गुड फ्रेंड्स इज आई एम आर वॉज दे आर गुड फ्रेंड्स मीन्स सी इज करेक्ट आंसर फिल इन द ब्लैंक विथ प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस ऑफ द वर्ब क्रिया के वर्तमान प्रगतिशील काल से रिक्त स्थान की पूर्ति करें द ट्रेन डैश थ्रू द टनेल पासड इज पासिंग है वॉज पासिंग आंसर इज बी इज पासिंग द ट्रेन इज पासिंग थ्रू टनैल फिल इन द ब्लैंक विथ प्रॉपर इंटर एडजेक्टिव उचित प्रश्नवाचक विशेषण से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए डैश आर यू गोइंग हु वेर आंसर इज वेर इज करेक्ट फिल इन द ब्लैंक विथ प्रॉपर प्रोनाउन उचित सर्वनाम से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए आई मेड धिस केक डैश माई सेल्फ यूर सेल्फ हिम सेल्फ इट्स सेल्फ आंसर इज माए सेल्फ करेक्ट आंसर फिल इन द ब्लैंक विथ प्रॉपर प्रोनाउन उचित सर्वनाम से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए सी मेड धिस केक डैश इट्स सेल्फ माए सेल्फ हर सेल्फ हिम सेल्फ आंसर इज हर सेल्फ सी मेड धिस केक हर सेल्फ आंसर इज सी करेक्ट हेयर क्वेश्चन सिक्सटीन फिल इन द ब्लैंक विथ प्रॉपर रिप्लेक्शिव प्रोनाउन उचित कर्मवाचक सर्वनाम से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए सी हैज हर्ट डैश माइसेल हर्सेल हिमसेल एटसेल सी हैज हर्ट हिमसेल फिल इन द ब्लैंक विथ सुटेबल एडजेक्टिव फॉर द गिवन सेंटेंस दिए गए वाक्य के लिए उपयुक्त विशेषण से रिक्त की स्थान की पूर्ति कीजिए द लिटल गर्ल्स डैश आइज रिवेल्ड हर मिशि टू बी फीक शॉर्ट साइटेड ट्विंकल ट्विंकल इज करेक्ट आंसर डी फिल इन द ब्लैंक विथ सूटेबल प्लेस प्रीपोजिशन उपयुक्त स्थान पूर्व सर्व के साथ रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए माई हाउस इज डैश द थर्ड फ्लोर एट इन ऑन अंडर आंसर इज ऑन आंसर इज सी करेक्ट माई हाउस इज ऑन द थर्ड फ्लोर आंसर इज सी नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइनटीन फिल इन द करेक्ट क्वेश्चन वर्ड सही प्रश्न शब्द भरे डैश इज द स्पीकर ऐट द फंक्शन व्हाट, वेन व्हाई, हू आंसर इज डी स्पीकर एट दिस फंक्शन 20, लो लेवल लैंग्वेज इज ऑल्सो कॉल्ड निम्न स्तर की भाषा को भी कहा जाता है सोर्स कोड मिडल वेयर मशीन लैंग्वेज असेंबली लैंग्वेज आंसर इज मशीन लैंग्वेज सी सी इज मशीन लैंग्वेज आंसर करेक्ट ट्वेंटी प्रोनाउंसिएशन रेफर्स टू उच्चारण को संदर्भित करता है डिपथोंग कंसोन पंक्चुएशन प्रोडक्शन ऑफ साउंड आंसर इज प्रोडक्शन ऑफ साउंड इज करेक्ट आंसर है प्रोडक्शन ऑफ साउंड नेक्स्ट ट्वेंटी वन अरेंज़ द फॉलोइंग सेट ऑफ वर्ड इन टू मीनिंगफुल सेंटेंस निम्नलिखित शब्दों के समूहों को अर्थपूर्ण वाक्य में पुनर्व्यवस्थित करें टीचर स्कूल वर्क सी एस, स्कूल वर्क एज अ सी टीचर सी वर्क एज अ स्कूल टीचर सी टीचर वर्क एज अ स्कूल एंड वर्क सी एज अ स्कूल टीचर आंसर इज सी वर्क एज अ स्कूल टीचर आंसर इज बी करेक्ट। ट्वेंटी थ्री द वर्ड दैट एक्सप्रेसेस अ सडन एंड स्ट्रांग फीलिंग इज कॉल्ड अचानक और प्रबल भावना को व्यक्त करने वाले शब्द को कहते हैं पंक्चुएशन इंटरजेक्शन कंजक्शन अपोस्ट्रॉफी आंसर इज बी इंटरजेक्शन इंटरजेक्शन इज करेक्ट आंसर ट्वेंटी फोर्थ वेन यू ग्रेट हाइयर ऑफिशियल सच एंड स्टीचर इंस्ट्रक्चर्स आर सुपरवाइजर यू शुड यूज जब आप शिक्षक प्रशिक्षक या पर्यवेक्षक जैसे उच्च अधिकारियों का अभिवादन करते हैं तो आपको उपयोग करना चाहिए गुड मॉर्निंग हैलो है आंसर इज ए गुड मॉर्निंग ऑलवेज वी शुड से गुड मॉर्निंग एट इन मॉर्निंग विच इज अ साइलेंट लेटर इन द वर्ल्ड आंसर आंसर शब्द में एक मुख्य अक्षर कौन सा है आर ई एस डब्ल्यू डब्ल्यू इज करेक्ट आंसर विच वन इज अ डूज ऑफ डिस्कशन एटिकेट्स कौन सा डूज चर्चा शिष्टाचार है लूज युअर टेम्पर लिसन टू अदर्स टॉक अबाउट यू रिलीवंट डिटेल्स यूज इम्पोर्ट लाइट आर रूट लँग्वेज आन्सर इज बी लिसन टू अदर्स ऑलवेज वी शूड किप लिसन टू अदर्स देन यूज आवर वर्ड्स आनसर इज बी ट्वेंटी सेवन विच वन इज अ डोंट ऑफ डिस्कशन एटिकेट्स कौनसा डूज चर्चा शिष्टाचार का है बी ओपन माइंडेड यूज मॉडरेट टन लिसन टू अदर्स आर्ग्यू अननेसेसरी आर्ग्यू अननेसेसरी आनसर इज करेक्ट हिअर विच वन इज अ कार्डिनल नंबर कार्डिनल नंबर कोणसा है टेन फाईव सेवन अँड नाईन आनसर इज ए टेन ट्वेटी नाईन विच वन इज अ कार्डिनल नंबर कार्डिनल नंबर कौनसा है टेन टू फोर थ्री थ्री डी इज कार्डिनल नंबर आनसर इज डी थ्री थर्टी विच वन इज अ कार्डिनल नंबर कार्डिनल नंबर कोणसा हैर टेन फर्स्ट एन्ड वन डी वन इज कार्डिनल नंबर हेयर आंसर करेक्ट डी विच वन इज अ कार्डिनल नंबर कार्डिनल नंबर कौन सा है वन फिफ्थ एट सेकेंड आंसर इज करेक्ट वन वन इज कार्डिनल नंबर ए विच वन इज एन एक्सप्लेमेटरी सेंटेंस विस्मयाबोधक वाक्य कौन सा है What a beautiful house it is. It is a beautiful house. Is it a beautiful house? Uh, D. Your house is beautiful. Answer A. What a beautiful house it is. 33. Which one is in active voice? Kaun sakriye awaz mein hai. Ram has passed the exam. The ball was caught by him. द बुक वॉज बीइंग रीड बाय ही वी वेअर ड्रिवन होम बाय डॅड आन्सर इज ए राम हॅज पास्ट द एक्झाम थर्टी फोर विच वन इज इन पॅशिव व्हाइस निष्क्रिय आवाज मे कोणसा है मोहन इज पेंटिंग अ हाऊस सी वाज रीडिंग अ बुक हर बर्थडे वॉज सेलिब्रेटेड बाय अस आई हैव सीन दैट मूवी आंसर इज सी हर बर्थडे वॉज सेलिब्रेटेड बाय अस थर्टी फाइव विच वन इज नॉट अ कंजंक्शन कौन सा एक संयोजन नहीं है एंड आर बट ऑन आंसर इज डी ऑन इज नॉट कंजंक्शन थर्टी सिक्स विच वन इज नॉट अ बेनिफिट ऑफ द रोल प्लेइंग भूमिका निभाने का, का कौन सा लाभ नहीं है ए बिल्ड्स कॉन्फिडेंस डेवलप्स लिसनिंग स्किल डेवलप्स क्रिएटिव प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल डेवलप्स बोरडॉम आंसर इज डी डेवलप्स बोरडॉम बोरियत विकसित करता है थर्टी सेवन विच वन इज नॉट अ ओवल कौन सा एक स्वर नहीं है ए एफ आई एफ इज आंसर करेक्ट सी एफ आंसर करेक्ट थर्टी एट विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज अ गुड ऑफिस एटिकेट निम्नलिखित में से कौन सा एक अच्छा कार्यालय शिष्टाचार है वन शुड ड्रेस फॉर्मली वन शुड नॉट workplace lit, uh, work answer is a शुड should dress formally is correct answer 39 वर्ड that is pronounced the same as another word but differs in meaning is called वह शब्द जिसका उच्चारण दूसरे शब्द के समान ही होता है लेकिन अर्थ में भिन्न होता है कहलाता है होमोफोन होमोग्राफ, डिप्टोंग, सेलेबल तो होमोफोन इज करेक्ट आंसर हियर आंसर इज ए ऑप्शन होमोफोन इज करेक्ट आंसर थैंक यू गाइज थैंक यू थैंक यू वेरी मच